अगर आपको बहुत ज़्यादा एसिडिटी की प्रॉब्लम है, गैस बनता है पेट में, ब्लॉटेड फील करना, थकारे आना, कॉन्स्टिपेशन होना, इनडाइजेशन होना, अगर आपको ये सब प्रॉब्लम्स है तो कुंजल क्रिया या बमन होती इन सब प्रॉब्लम्स की सल्यूशन है। अगर आपको प्रॉब्लम्स कुछ ज़्यादा ही है तो आपको वीकली एक बार या 15 दिन में एक बार तो इसे करना चाहिए। लेकिन आपकी अगर ये सब प्रॉब्लम्स नहीं है तो आपको एक स्वस्थ जीवन बिताने के लिए कम से कम महीने में एक बार तो आपको करनी चाहिए। हाय फ्रेंड्स, नमस्ते, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप लोग? आप लोगों ने मुझे कहा था कुंजल क्रिया दिखाने के लिए। सो फ्रेंड्स, आज आप लोगों की सारी इंतज़ार ख़त्म हो गई। आज मैं आपके लिए कुंजल क्रिया लेकर आई हूँ। मैं कुंजल क्रिया आपको आज करके दिखाऊंगी और कुंजल क्रिया के क्या फ़ायदे हैं, क्या इसके रेस्ट्रिक्शन है और ये कब करना है, इसे कैसे करना चाहिए और जब जिस दिन आप कुंजल क्रिया करेंगे उस दिन आपको क्या खाना है, क्या करना है, सब कुछ मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगी। सो फ्रेंड्स, आप वीडियो को स्किप मत कीजिए, पूरा वीडियो को एंड तक देखिए। मैंने एक साफ़ बर्तन ले लिया है और इस पर मैं 6 ग्लास साफ़ पानी डालूंगी। ये 4 हो गया, ये 5 और ये 6। तो मैं 6 ग्लास पानी से आज कुंजल क्रिया करूंगी। गैस का फ्लेम मैंने ऑन कर दिया है। अब मैं पानी को गर्म करूंगी, ज़्यादा नहीं, 1 मिनट। अब मेरा पानी गर्म हो गया है, मैं गैस का फ्लेम ऑफ कर रही हूँ। अब मैं इस गर्म पानी पर 1 चम्मच नमक ऐड करूँगी। नमक डालने के बाद मैं पानी को अच्छे से नमक और पानी मिक्स करूँगी। तो नमक मिक्स हो गया। शुरू करने से पहले आपको कुछ बातें बताना बहुत ही ज़रूरी है। इस प्रक्रिया के अमेजिंग बेनिफिट्स से मैं अगर काउंट करना शुरू करूँगी तो ख़त्म ही नहीं होगा। लेकिन बहुत लोग इस प्रक्रिया के नाम से ही डरते हैं, इस प्रक्रिया को करने से डरते हैं। फ्रेंड्स, ये प्रक्रिया बहुत ही आसान है, मैं आपको करके दिखाऊंगी। फिर भी मैं आपको ये रिकमेंड करूँगी कि आप अपने योग गुरु के निगरानी में ही इस प्रक्रिया को करें, आपकी हेल्थ कंडीशन को ध्यान में देते हुए। और आप इसीलिए आप अपने योग गुरु को रिप्लेस मत कीजिए। ये वीडियो सिर्फ आपके सहायता के लिए है। ये एक क्लींजिंग प्रोसेस है, यौगिक क्लींजिंग टेक्निक में से ये एक है। इस प्रक्रिया से आपकी अपर डाइजेस्टिव ट्रैक्ट की क्लीन हो जाती है। माउथ, आपकी थ्रॉट, आपकी चेस्ट, आपकी फूड पाइप, सब कुछ क्लीन हो जाती है। जिनकी अस्थमा की प्रॉब्लम है, ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम है, उनकी चेस्ट में बहुत कफ म्यूकस जमा रहता है, तो ये प्रक्रिया करने से सब कुछ क्लीन आउट हो जाता है, सब कुछ बाहर निकल आ जाता है। पर इस प्रक्रिया के कुछ रेस्ट्रिक्शन भी हैं। अगर आपकी प्रेगनेंसी है, आपकी सीवियर बैक पेन है, आपकी पेट में अल्सर है, आपकी हार्ट रिलेटेड कोई भी अगर प्रॉब्लम है, हार्ट में अगर आपकी हार्ट बहुत वीक है, अगर आपकी आँख में ऑपरेशन हुई है, तो आप इस प्रक्रिया को ना कीजिए। और जिनको हाई ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम है तो आप इस प्रक्रिया को आप कर सकते हैं, बट आप पानी में नमक ऐड नहीं कर सकते। तो बैठना है, मुझे इस तरह से बैठना होगा। फिर मैं जब पानी मेरा पीना कंप्लीट हो जाएगा, फिर मैं ऐसे खड़े हो जाऊंगी। खड़े होने के बाद मैं इस लेफ्ट हैंड के पाम से मैं पेट पर ऐसे प्रेशर करूंगी और राइट हैंड की मिडिल फिंगर, इंडेक्स फिंगर से मैं मुंह में डालकर मेरा जो जीभ की जो लास्ट पिछले वाला हिस्सा है वहाँ पर मैं ऐसे थोड़ा प्रेशर देके फिर ऐसे थोड़ा मसाज करूँगी। फिर ऑटोमेटिक मेरा वॉमिटिंग हो जाएगा। और जब मेरा लास्ट में मेरा वॉमिटिंग कंप्लीट हो जाएगा, फिर पानी निकलना बंद हो जाए, तब वहीं पर मुझे स्टॉप करना है। फिर हम जाके डीप रिलैक्सेशन करेंगे। तो मैं अभी पानी पीना शुरू कर रही हूँ। वन। फ्रेंड्स, पानी जल्दी जल्दी पीना पड़ेगा क्योंकि इसे तुरंत वॉमिट करके फेंकना है। अगर पानी किडनी में चला गया तो पानी नहीं निकलेगा। फ्रेंड्स, अगर आप ज़्यादा पानी पी नहीं सकते, 6 ग्लास पानी पीकर आप नहीं कर सकते, तो आप 4 ग्लास पानी पीकर भी कुंजल क्रिया कर सकते हैं। थ्री। मैंने 6 ग्लास पानी लिया था, पर पानी गर्म होने के टाइम थोड़ा पानी कम हो गया और पानी पीने के टाइम थोड़ा इधर उधर गिर के थोड़ा कम हो गया।
कुंजल क्रिया करने का बेस्ट टाइम है अर्ली मॉर्निंग। फाइव, सिक्स से थोड़ा कम हुआ है। कुंजल क्रिया या बमन धोती करने के तुरंत बाद डीप रिलैक्सेशन वेरी इंपॉर्टेंट है। आपने पूरे शरीर को रिलैक्स करके एकदम आराम से लेट जाना है। दोनों पैरों पर गप रहना होगा। दोनों हाथ एक दूसरे से दूर रहना है। उस दिन आपको कोई भी आसन या कोई भी एक्टिविटी नहीं करना है। अभी हम डीप रिलैक्सेशन स्टार्ट करेंगे। दोनों पैर एकदम रिलैक्स हो गए हैं। मेरे दोनों एंकल्स रिलैक्स हो गए हैं। मेरे कप मसल्स रिलैक्स हो गए हैं। मेरे नीज, मेरी थाइस एकदम रिलैक्स हो गए हैं। मेरी बेली रिलैक्स हो गए हैं। मेरा चेस्ट रिलैक्स हो गए हैं। मेरी दोनों हाथ रिलैक्स हो गए हैं। मेरी कॉलर बोन्स, मेरा हेड सब कुछ रिलैक्स हो गए हैं। मेरी दोनों हाथ के फिंगर्स रिलैक्स हो गए हैं। मेरी एल्बोस रिलैक्स हो गए हैं। मेरी शोल्डर रिलैक्स हो गए हैं। सर से पैर तक मेरा पूरा शरीर एकदम रिलैक्स हो गया है। मुझे सिर्फ अपने सांस पर ही ध्यान देना है। लंबी गहरी सांस लेना है और कंप्लीटली छोड़ना है। फ्रेंड्स, कुंजल क्रिया करने के बाद आपको आधा घंटा कुछ भी नहीं खाना है, पानी तक नहीं। आधा घंटे बाद आप पानी पी सकते हैं, लाइट कुछ खाना बना के आप खा सकते हैं, जैसे खिचड़ी, दालिया। ये देखिए, ये मैंने खिचड़ी बनाई है मूंग दाल से। मेरा मूंग दाल थोड़ा कम हो गया है। मैंने इस पर कुछ भी मसाला नहीं दिया है, सिर्फ थोड़ा नमक और थोड़ा सा घी मैंने ऐड किया है। अब मैं इसे एंजॉय करूँगी। वीडियो कैसी लगी है प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइए। आप लोगों की कमेंट की मुझे बहुत इंतज़ार रहता है। और आपको अगर वीडियो अच्छी लगी है, फ़ायदेमंद लगी है, तो प्लीज़ लाइक शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करना ना भूलें। और मेरी फेसबुक पेज भारतीज वेलनेस एंड एंटरटेनमेंट को भी फॉलो कीजिए। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माई वीडियो। कीप वॉचिंग एंड कीप स्माइलिंग।